थैंक यू मैम। गुड मॉर्निंग टू एवरीबॉडी। हाउ इज एवरीबॉडी? ऑल फाइन? इफ यू आर एनर्जेटिक वेव योर हैंड। आर यू फीलिंग एनर्जेटिक? यस, एवरीबॉडी इज एनर्जेटिक इन द अर्ली मॉर्निंग। लेट्स डू सर्टन मोर थिंग्स, लेट्स लर्न सब न्यू थिंग्स ऑन curved mirror and later we will solve the assignment which is in your hand, but prior to that some basics are required to be cleared. Let's start. So the heading is, write down everybody, important terms on curved mirrors. Important terms on curved mirrors. Dear students, please pay your attention. Look here, I have drawn a particular circle, right? Let's little, this is its, say, believe me, once again we will draw. Let's draw it in little bigger size. Now it will be better visible to you. So dear students, this sphere, this is sphere, not circle, three-dimensional figure, and this sphere is of transparent glass. Transparent glass, see-through glass. And O is its center. This is its center. Now suppose from this sphere I have cut a particular part from here to here. I have cut, and that I have placed here. This is the cut portion. Okay. At the same time, you can also take another part. Let's take it in this way. This particular section I have cut. So this red portion, let me change to the white. This is placed here. Now you see, both of these cut out portions are basically the part of transparent sphere. Whatever will be the radius of this sphere, radius for these curved mirrors, curved sections. So R will be called as radius of curvature of both these cut out portions. Curvature word is taken from the word curve. Now you see, I have to turn this transparent cut out section into mirror. How will I mirror? Cut will be polished by silvering it, maybe chrome plating, nickel plating, or silver plating. Your attention, please. So suppose I have polished on this side like this. This is the polishing, silver polishing, you can say. Polished. And here on this side, inner side is polishing. Polished. Polished side. Let me tell you, the side on which we have not polished, that will appear bright to us. I mean to say, if some person is standing on this side, if person is standing image, but for first mirror, if person is standing on this side, left side, he will see his image. So this particular shape of the mirror obtained is known as concave spherical mirror. Concave spherical mirror. Dear students, whenever some new, always pronounce yourself in order to enhance your vocabulary.
कॉनकेव वर्ड, बच्चे कॉनकेव वर्ड, ये नया वर्ड आपके लिए, बार बार बोल के देखो मुंह में. सेकेंड इज दिस पर्टिकुलर टाइप ऑफ कर्व्ड मिरर, नंबर वन, इज नोन एज कॉन्वेक्स सफेरिकल मिरर. कॉन्वेक्स सफेरिकल मिरर, सफेरिकल मिरर. नाउ लुक एट द हेडिंग, वी हैव टू बी क्लियर अबाउट सर्टन टर्म्स. व्हाट आर दोस टर्म्स? ओनली वन टर्म वी हैव क्लियर्ड सो फार, रेडियस ऑफ क्रिवेचर. इफ समबडी विल आस्क, स्टूडेंट्स विल आंसर लाइक दिस, लिसन टू मी वेरी क्लियरली. पहले हिंदी में बताता हूँ, रेडियस ऑफ क्रिवेचर किसी भी कर्व्ड मिरर का बच्चे, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ध्यान से सुनो, किसी भी कर्व्ड मिरर का ऐसे डेफिनेशन दिया जा सकता है. कैसे? स्फीयर का पार्ट है, उस स्फीयर का जो सेंटर हो, उस स्फीयर का जो रेडियस होगा, वही हमारे कर्व्ड मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा. अब इंग्लिश में बनाता हूं, देखो बिल्कुल क्लियर होगा. रेडियस ऑफ कर्वेचर और कॉन्वेक्स इज द रेडियस ऑफ दैट स्फीयर ऑफ विच दीज कर्व्ड मिरर्स वर पार्ट. जहां से हम इसको काट कर लेकर आए हैं, उस स्फीयर का जो भी रेडियस था वो रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाएगा. ऑल क्लियर? वेव योर हैंड इफ इट इज क्लियर. बॉयज लास्ट में मेरा पर्टिकुलरली देख रहा हूं, एक बार फिर से बताना पड़ेगा इसका मतलब. फिर से सुनो बच्चे, कर्व्ड मिरर्स का क्या बताने लगे हैं? रेडियस ऑफ कर्वेचर. कैसे समझाना है कि दोनों कर्व्ड मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर इस सफियर से काट कर ये हमने कर्व्ड मिरर बनाए हैं. क्लियर हो गया? ओके. अब मैंने एक दूसरी टर्म अपने बच्चों को समझानी है, दैट इज योर अपर्चर. इस कर्व्ड मिरर के टॉप पॉइंट से लेकर बॉटम पॉइंट तक अगर मैं स्ट्रेट लाइन खींच दूं, तो जितनी भी इसकी लंबाई होगी, इसमें या इसमें, दोनों केसेस में, लेंथ को हम अपर्चर के नाम से जानते हैं. Got it? अपर्चर. मिरर के टॉप किनारे से बॉटम किनारे तक स्ट्रेट लाइन लगा दो, उस स्ट्रेट लाइन का जितना भी लेंथ होगा, दैट इज कर्वेचर, दैट इज अपर्चर. लेट्स मूव फर्दर. एक और टर्म हमने क्लियर करनी है, ध्यान से देखना, लगी हुई है. मान लो इस व्हाइट कलर की जो आर्क टाइप आपको दिख रहा है, उसका लेंथ है 20 सेंटीमीटर. मान लो तो 20 सेंटीमीटर का जो मिड पॉइंट होगा यहाँ कहीं होगा, गॉट इट, 10 सेंटीमीटर पर एग्जांपल ले रहे हैं, इट इज नॉट ऑलवेज 20. लेंथ होगी, उसका जो मध्य बिंदु होगा, मिड पॉइंट होगा, उस पर्टिकुलर पॉइंट का एक खास नाम दिया गया है. कैन एनीबॉडी टेल मी व्हाट इज द नेम ऑफ दिस पॉइंट? इस पॉइंट को पोल से रिप्रेजेंट करते हैं, इसमें भी और इसमें भी बच्चे. तो एक टर्म हमने और सीखी, पोल, गॉट इट. एक चीज और, एक और टर्म सीखते हैं बेटे. मैं एक ऐसी स्ट्रेट लाइन लगाऊंगा जो पोल में से गुजरेगी और मिरर के सरफेस. एग्जांपल देखो, देखो बेटे, सपोज करो मैंने यहां पर ये लाइन लगाई, स्ट्रेट लाइन. इस स्ट्रेट लाइन पे यहां पर बिल्कुल छोटा सा एंगल देखा जाए तो वो 90 डिग्री. इन द सेम मैनर इफ आई ड्रॉ अनदर लाइन ऑन द सेकंड फिगर, पोल में से जरूर गुजरनी चाहिए और यहां पर 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए छोटा सा. बेसिकली अगर पी पॉइंट पर टेंजेंट ड्रा करें तो इस टेंजेंट के साथ 90 डिग्री एंगल होना चाहिए ऐसे. उधर फिगर्स इज नोन एज शाबाश, प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस. गॉट इट? इस सभी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बच्चे भूल जाते हैं पेपर में और बार बार पूछा जाता है, अपर्चर. अपर्चर बहुत बार पूछा जाता है पेपर में. क्लियर? और एक बात बताना चाहूंगा, जितना भी रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है उसका हाफ अगर कर दिया जाए, हाफ, उसको स्मॉल एफ से लिखते हैं, लेंथ. और ये होता क्या है थोड़ी देर बाद समझाऊंगा नेक्स्ट फिगर में. तो ये हमारी कुछ टर्म्स थी. शाबाश, सभी बच्चों को फास्टेस्ट इनके नाम लिखने चाहिए, अपर्चर, पोल, प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, एक चीज और सिखानी है,
जिस भी स्फीयर के ये पार्ट थे उसका जो केंद्र बिंदु है सेंटर, ये वाला सेंटर जिसको मैंने सी से लिख दिया, सी से, इस सी का भी स्पेशल नाम है। सी का नाम है सेंटर ऑफ कर्वेचर। कोई बंदा आपसे पूछ ले डिफाइन सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो मेरे स्टूडेंट्स ऐसे लिखेंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर इज द सेंटर ऑफ दैट पर्टिकुलर स्फीयर ऑफ विच माई ऑफ विच आर कर्व्ड स्फेरिकल मिरर्स वर अ पार्ट। हमारे कर्व्ड मिरर्स जिसके पार्ट थे पहले, उस स्फीयर का जो भी केंद्र बिंदु है वो हमारे कर्व्ड मिरर्स के लिए भी सेंटर ऑफ कर्वेचर कहलाएगा। कैन समबडी टेल मी व्हाट इज द नेम ऑफ सी, व्हाट इज द सी मेंट फॉर, कैन यू प्लीज टेल मी, सी स्टैंड फॉर, बोल ही नहीं रहा कोई बच्चा। बेटा एम आई ऑडिबल टू यू, व्हाट इज सी, सारे बोलो बच्चे, पर्टिकुलरली नहीं, सारे बोलो व्हाट इज सी, हु इज अरमान इन द क्लास, अरमान, ओके, हु इज चाहत, अच्छा अरमान, व्हाट इज मेंट बाय सी बेटे, बेटे मैं आपको, मेरी आवाज आपको सुन भी रही है कि नहीं, थोड़ा सा हाथ खड़ा करो अगर सुन रही है तो, बच्चे सभी को सुन रही है, तो आपको जवाब देना चाहिए व्हाट इज मेंट बाय सी बेटे, क्या बोला अभी, कलेक्टिवली बोलो, चलो देखते हैं आपकी इकट्ठी आवाज पहुंचती है माइक तक के नहीं, जोर से, व्हाट इज मेंट बाय सी, नहीं सुन रहा बच्चे, चलो कोई बात नहीं, सी स्टैंड फॉर सेंटर ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर। लो बच्चे ये थी सारी टर्म्स, अब मैं इनको इरेज करके आगे जाऊंगा, राइट, शुड बी मूव, अगर आपको लगता है हाँ जी सर आगे बढ़ना चाहिए हमें आ गया, तो फिर से अपना राइट हैंड रेज करो, रेज योर राइट हैंड इफ यू वांट, यस एवरीबॉडी इज एग्रीइंग। कौन कौन सी टर्म पढ़ी, फोकल लेंथ, रेडियस ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर, पोल, प्रिंसिपल एक्सिस, अपर्चर, सो मेनी टर्म्स। ठीक है बेटे, अब असाइनमेंट करने से पहले हमें कुछ और भी नॉलेज चाहिए, वो कौन सी चाहिए, लेट्स डिस्कस इट, हमें चाहिए रूल्स टू बी फॉलोड, रूल्स टू बी फॉलोड फॉर मेकिंग क्या चीज, रे डायग्राम, रे डायग्राम, कोई बच्चा पूछता है सर रे डायग्राम क्या होती है, तो मेरा जवाब होएगा लास्ट गर्ल्स में लास्ट वाले टू बेंचेस में बच्चे का पढ़ने में ध्यान नहीं बेटे, इट्स रॉन्ग, तो मेरा मतलब यह है, ध्यान से, नाउ नाउ बैक टू मी, शाबाश, बैक टू मी, पे योर अटेंशन बैक टू मी, रे डायग्राम का मीनिंग समझो, शाबाश, रे डायग्राम का मीनिंग है कि किसी कर्व्ड मिरर के सामने कहां पर ऑब्जेक्ट रखने से कहां पर इमेज बनेगा, इस चीज में मदद करने वाले डायग्राम, इस चीज में मदद करने वाली डायग्राम, और ये डायग्राम ऐसी नहीं बन जाती, इसके लिए हमें 5-6 रूल्स याद करने पड़ते हैं। फिर से सुनो एक बार, सर रे डायग्राम का मकसद क्या है, व्हाट इज द पर्पस ऑफ रे डायग्राम, और इसके रूल्स के बारे में क्या मतलब, रे डायग्राम एक ऐसी डायग्राम है जो हमें ये बतलाती है कि कर्व्ड मिरर के सामने कहां पर हम अपना निडल खड़ा करेंगे, ऑब्जेक्ट खड़ा करेंगे निडल के रूप में, फॉर एग्जाम्पल, तो कहां पर उसका इमेज बनेगा, ये तो होगी रे डायग्राम का पर्पस, मकसद, पर ये डायग्राम आसानी से नहीं बनती, इसके लिए इंटरनेशनल साइंटिस्ट कम्युनिटी ने सर्टन रूल्स बना रखे हैं, पूरे वर्ल्ड में वो रूल्स फॉलो होते हैं, हमें भी फॉलो करने पड़ेंगे,
तो आज वो रूल्स हम सीखेंगे और फिर उसके बाद डायग्राम बनाने की कोशिश करेंगे। लेट्स लर्न। शाबाश बच्चे। फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टेकन ए कर्व्ड बेटे बॉयज में सेकंड लास्ट बेंच, बॉयज में सेकंड लास्ट बेंच। देखो हमारे पास आपका ये नेम लिस्ट है विद फोटोग्राफ, विद फोटोग्राफ आई हैव द लिस्ट। तो ये गड़बड़ हो जाएगी अगर हम फिर आगे कंप्लेंट करेंगे। हाँ मैं चाहता नहीं हूँ आपका भी मूड ऑफ हो और मेरा भी। हमने कैरियर बनाना है बच्चे यहाँ पर, डोंट टर्न बैक। सो दिस इज कर्व्ड, योर अटेंशन, कॉनकेव स्फेरिकल मिरर। शॉर्ट में आप इसको कनकेव मिरर भी बोल लोगे तो चलेगा नाम। एक बच्चे कहता है सर आपने तो अभी इसकी पॉलिश ही नहीं करी, आप कैसे कह सकते हो कौन सी साइड पे पॉलिश्ड है। यस को ये बताना चाहिए कि इस साइड पे पॉलिश्ड है, ये पॉलिश्ड सरफेस है बच्चे। जो साइड पॉलिश्ड होती है उसके अपोजिट साइड शाइनिंग साइड कही जाती है। तो बच्चा कहेगा सर इसका मतलब इसका ये इनर साइड जो है, यू विल से इट इज द शाइनिंग सरफेस। यस यही शाइनिंग तरफ मेरा फिंगर है, तभी ऑब्जेक्ट का इमेज बनेगा। अगर मैं राइट साइड पर रखूंगा जिधर मेरा मार्कर पेन है, वो कोई इमेज नहीं बनेगा क्योंकि उधर से पॉलिश कर रखी है। तो हमने सबसे पहले इसका बेटे पोल दिखाया, एंड सच पोल के ऊपर हमने एक हल्का सा छोटा सा टेंजेंट दिखाया। व्हाट इज टेंजेंट? टेंजेंट इज ए स्ट्रेट लाइन विच टचेज द सर्कल एट ए सिंगल पॉइंट। टेंजेंट इज ए स्ट्रेट लाइन विच टचेज एनी कर्व, नॉट इट इज टचिंग पी पॉइंट एंड स्ट्रेट लाइन। अब हमने ये जो टेंजेंट ड्रा कर दिया है इसके ऊपर 90 डिग्री एंगल बनाती हुई हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन लगाएंगे, जैसे टीचर ने ये आपके सामने लगाई। इट मीन्स टीचर हैज ड्रॉन प्रिंसिपल एक्सिस। नाउ दिस कनकेव मिरर वाज ए पार्ट ऑफ पर्टिकुलर स्फीयर, एंड सपोज इफ आई कंप्लीट द स्फीयर लाइक दिस, लुक एट माई मार्कर। इफ आई सपोज टू कंप्लीट द स्फीयर, वट एवर इज द सेंटर, वट एवर इज द सेंटर ऑफ दिस पर्टिकुलर स्फीयर, से हेयर ऑलमोस्ट हेयर, दैट इज योर सेंटर ऑफ कर्वेचर। गॉट इट? पीसी इज कॉल्ड आर इज कॉल्ड सेंटर, सॉरी रेडियस ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर। PC is called radius of curvature. इस पॉइंट के बारे में पूछे। PC is a straight line which is called radius of curvature. और पर्टिकुलरली C को क्या बोलेंगे? सेंटर ऑफ कर्वेचर। और स्मॉल P को हम ऑलरेडी कह चुके हैं पोल। अब देखो बेटे सबसे खास बात, सबसे खास बात अब शुरू होने लगी है रूल्स के बारे में। पे योर अटेंशन प्लीज। सपोज हमारा ऑब्जेक्ट यहां पर खड़ा हुआ है, ऑब्जेक्ट दिस इज योर ऑब्जेक्ट। मैंने जानबूझकर निडल ऑब्जेक्ट लिया, वन डायमेंशनल, लेकिन ये टू डायमेंशनल थ्री डायमेंशनल भी हो सकता है, ये पेपर भी हो सकता है टू डायमेंशनल, ये गिलास भी हो सकता है लाइक दिस थ्री डायमेंशनल फिगर ऑब्जेक्ट। अब ध्यान से सुनना बेटा इंपॉर्टेंट, ऑब्जेक्ट से जो भी स्ट्रेट लाइन जाता है क्या लाइट, वो यहां पर टकराने के बाद रिफ्लेक्शन शो करेगा। सो द इंसिडेंट लाइट, इंसिडेंट रे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्शन फ्रॉम द कॉनकेव मिरर पासिस फ्रॉम ए पर्टिकुलर पॉइंट नोन एज कैपिटल एफ। ये नया पॉइंट आ गया बच्चे आपके, कैपिटल एफ इज नोन एज प्रिंसिपल फोकस। अकेला फोकस बोल दोगे तो भी चलेगा, प्रिंसिपल फोकस प्रॉपर नहीं। गॉट इट? ये पहला रूल है। क्या रूल हुआ पहला बेटे? अगर इंसिडेंट रे, ध्यान से सुना इधर चार्ट बन रहा है, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे, दो एक चार्ट बना लेते हैं। रिफ्लेक्टेड रे, इंसिडेंट रे कहां से जाएगी तो रिफ्लेक्टेड रे कहां से निकलेगी उसके बारे में हम एक बात करते हैं, यही हमारे रूल हैं। गॉट इट? तो पहला रूल क्या कहता है बेटे? पहला रूल हमें बताता है, योर अटेंशन, कि अगर इंसिडेंट तो रिफ्लेक्शन के बाद वो
थ्रू फोकस जाएगी, थ्रू प्रिंसिपल फोकस, ये पहला रूल है, गॉट इट। दूसरा पॉइंट, अगर ये एक बच्चे ने मेरे पास बड़ा अच्छा क्वेश्चन करा था, सर निडल से रे ऑफ लाइट कैसे निकल सकती है, निडल तो एक ऑब्जेक्ट है, बल्ब तो है नहीं। देखो बेटे, असली में क्या होता है, इस निडल के ऊपर भी इधर उधर से कहीं से लाइट गिर रही है, जिस कमरे में भी हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जिस लैब में भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, उसमें बल्ब तो होगा ही, रोशनी तो आ ही रही है, तो इसके अंदर इधर आ रही है, वहां से प्रकाश आ रहा है, तो हमें वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट कि निडल के ऊपर कहां से लाइट गिर रही है, निडल के बाद कहां जा रही है, निडल से टकराने के बाद, दैट इज अवर मेन कंसर्न। ओके, तो हम शॉर्ट में यह बोल देते हैं, रे ऑफ लाइट कमिंग फ्रॉम द निडल, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का हाइट कितना है उसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट साइज, ओ साइज लिख दिया मैंने, कुछ बुक्स इसको ए भी लिख देते हैं, अब लिख सकते हो जैसे मर्जी मेंशन कर दो। रूल नंबर सेकंड पे जाते हैं बेटे, जो भी मैंने रूल नंबर फर्स्ट लिखा रहा है उसके बारे में सिर्फ इतना बोल दो, वाइस वर्सा, क्या मतलब, अगर यही इंसिडेंट रे ऑफ लाइट फोकस के थ्रू गिरती, फोकस के ऊपर से आ जाती, तो मिरर से टकराने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। मैं दिखाता हूं बना के आपको, मान लो मैंने इस रे ऑफ लाइट को ये प्रिंसिपल फोकस पे टकरा के, देखो इट इज पासिंग थ्रू द प्रिंसिपल फोकस, गॉट इट, एंड स्ट्राइकिंग ऑन द कॉनकेव कर्व्ड मिरर, इट इज सेइंग आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्टेड इट बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल गो लाइक दिस, पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, इंसिडेंट्स थ्रू द फोकस, After that, it becomes parallel to principal axis. Second rule. Got it, बच्चे? और जहां पर ये दोनों rays of light cut करती हैं, मैं अपने बच्चे को बताना चाहूंगा, वहीं पर हमारा इमेज बन जाएगा, वहीं पर हमारा इमेज बन जाएगा। अरे आपने ये इमेज उल्टा नहीं बना दिया, डाउनवर्ड क्यों कर दिया अपने इमेज? Then the answer is, ये दोनों rays of light कहां से चल रही थी? देखो, हेड से चल रही थी निडल के, तो जहां पर इनका इंटरसेक्शन होगा वहां पर भी इमेज का हेड ही होगा। टू रेज का इंटरसेक्शन होना, कम से कम टू रेज का इंटरसेक्शन होने के लिए, देखो कहां पर ऑब्जेक्ट रखने से कहां पर इमेज बना, हमारे सामने पिक्चर आ गया, और यही योर अटेंशन, और यही रे डायग्राम का मकसद भी था, इट वॉज द पर्पज। शाबाश बेटे, ध्यान मेरी तरफ रखना, अगर एक भी पॉइंट मिस हो गया तो आपका यह सारा चैप्टर गया। और रूल कौन सा, अगर ये रे ऑफ लाइट डायरेक्ट पोल पे गिरेगी, पोल पे, तो ये इसी पॉइंट से गुजर जाएगी, स्ट्रेट लाइन। कभी भी किसी भी रे ऑफ लाइट में आपने मोड़ नहीं बनाना, ऐसे हल्का सा भी मोड़ दिखा दिया आपने रे ऑफ लाइट में, तो आपका डायग्राम गलत। क्यों? क्योंकि रे ऑफ लाइट की प्रॉपर्टी, स्ट्रेट लाइन में मूव करने की प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, एनीबॉडी कोई बता सकता है, द प्रॉपर्टी ऑफ रे ऑफ लाइट टू मूव इन ए स्ट्रेट लाइन इज नोन एज, क्या मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि दिस इज नोन एज रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन, बताया था या नहीं बताया था? लिख लो बेटे, लिख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट डाउन, द प्रॉपर्टी ऑफ ए रे ऑफ लाइट, द प्रॉपर्टी ऑफ ए रे ऑफ लाइट टू मूव इन ए स्ट्रेट लाइन इज नोन एज रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन, द प्रॉपर्टी ऑफ रे ऑफ लाइट टू मूव इन स्ट्रेट लाइन इज कॉल्ड रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन, इज कॉल्ड रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन। ओके, जैसे मैंने ये दिखाई, कोई भी रे ऑफ लाइट आपने दिखानी है तो दैट शुड बी इन दिस स्ट्रेट लाइन। यानी थर्ड पॉइंट बच्चे, अगर लाइट ऑन पोल गिरेगी, ऑन पोल, तो क्या करेगी, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर रखते हुए I इज इक्वल टू आर जाएगी, रिफ्लेक्ट बैक होगी, I इज इक्वल टू आर को फॉलो करेगी और निकलेगी उसी पॉइंट से, देखो उसी पॉइंट से, मतलब जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑलरेडी हम ऑब्टेन करते। हाँ जी बेटे, इज एनी प्रॉब्लम? बेटे आपकी आवाज नहीं आ रही मेरे को, माइक में बोलो एक बार पास करके, आई थिंक माइक इज नॉट वर्किंग, माइक को सिलेक्ट कर लिया, माइक अच्छी तरह से, एक बार बच्चा फिर से बोले प्लीज, नो बेटे नॉट ऑडिबल,
जो जूम मीटिंग के अंदर पीसी में सिलेक्ट करना पड़ेगा माइक्रोफोन। घंटे के लिए, 1 घंटे के लिए। तो बेटे ये फोटोग्राफ आपको देख लेना चाहिए। देखो एक बार फिर से दिखाऊं आपको फोटोज। ये देखो ये पढ़ा हमने, उससे पहले ये पढ़ा। ओके एक छोटा सा पॉइंट फटाफट देख लो। शाबाश, योर अटेंशन, योर अटेंशन। मैं 1 घंटे से समझ रहा हूँ। योर अटेंशन बेटे, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस पोल से यू होता है, यू पोल तक का डिस्टेंस यू से वी रिप्रेजेंट करते हैं, वी। और जहां पर ये फोकस होता है बेटे, फोकस पोल से उस डिस्टेंस को स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। स्मॉल एफ मीन्स फोकल लेंथ। और यू का कोई फुल फॉर्म नहीं है, ऐसे ही मेंशन होता है फ्रॉम द पोल। चाहे कॉन्वेक्स मिरर हो, जो मैंने नहीं दिखाया फिगर में, चाहे कॉनकेव मिरर हो, दोनों ही केसेस में ये दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले लगते हैं जो मैं बताने लगा हूं। बेटा मेरी तरफ ध्यान देना सभी ने। एक तो ये रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ इज इक्वल टू सम ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ यू एंड वी, मिरर फार्मूला। एक मैंने पहले ही बता दिया था, फोकल लेंथ इज इक्वल टू हाफ ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर। नोट कर लो सारे बच्चे इसको। अब हम जरा असाइनमेंट पे आते हैं। ओपन योर असाइनमेंट सर। आप कर सकते हैं। ओके बेटे, तो आप लोग असाइनमेंट पर्सनल लेवल पे करने की कोशिश करोगे, फिर हम इसके क्वेश्चन नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया बेटे मेरे को। आई वाज थिंकिंग द लेक्चर ऑफ 1 आवर, लेकिन अभी मेरे को बताया गया ये 1 आवर नहीं है, 45 मिनट है, वरना मैंने ये 15 मिनट इसी से लेंगे। ठीक है, फिर भी आपने कोशिश करनी है कुछ पर्सनल लेवल पर करने की। ठीक है, अगर सारे भी नहीं होंगे ना तो भी आप नथिंग टू वरी, बस आपका ऑनेस्ट ट्राई होना चाहिए इसके ऊपर। राइट, नेक्स्ट टाइम डिस्कस करते हैं इसका असाइनमेंट। ओके, ऑल क्लियर।